उस यूट्यूब चैनल पर फराहम करदा मालूमात सिर्फ तालीमी और मालूमाती मकासद के लिए हैं और उसका मकसद कभी मशहूरा नहीं है। तमाम मवाद बशमूल बीमारियों, इलाज और होम्योपैथिक अद्वियात पर गुफ्तगू, होम्योपैथी के बारे में आम बेदारी और इल्म को फ़रोग़ देने के लिए शैयर किया जाता है। नाज़रीन को सख्ती से मशवरा दिया जाता है कि कोई भी इलाज शुरू करने, मौजूदा अद्वियात में तब्दीलियाँ करने या उन वीडियोज़ में मज़कूर किसी भी इलाज को इस्तेमाल करने से पहले किसी मुस्तनद होम्योपैथिक या हेल्थ केयर प्रोफेशनल से मशवरा करें। इस चैनल के तख्लीक कार फराहम करदा मालूमात के किसी भी ज़मनी असरात, गलत इस्तेमाल या गलत तशरीह के ज़िम्मेदार नहीं है। हर एक की सेहत की हालत मुनफरद है। जो एक फ़र्द के लिए काम करता है, वो दूसरे के लिए काम नहीं कर सकता। बराह करम इस मालूमात को ज़िम्मेदारी से और अपनी सवाबदीद पर इस्तेमाल करें। ये चैनल पेशा वराना तबी मुशावरत की जगह नहीं लेता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन, इंसानी जिस्म में बहुत सी बीमारियाँ हैं जिनमें क्रॉनिक भी हैं, एक्यूट भी हैं, ख़तरनाक भी हैं, कम ख़तरनाक भी हैं। कुछ को हम बहुत ईज़ी लेते हैं, कुछ को काफ़ी परेशान कुन होती हैं। लेकिन जो अक्सर जो छोटी मोटी बाज़ दफ़ा चीज़ें बीमारियाँ जिन्हें कहा जाता है वो बाज़ दफ़ा बड़ी तकलीफ़देह साबित होती है, जिनमें एक जो है वो हिचकी है कि किसी को हिचकी आ जाना, जिसे ये कफ़ कहते हैं। तो ये भी आम लोगों को आती है, कभी आई कभी ना आई, लेकिन बाद लोगों को ये लगातार शुरू हो जाती है और मुख्तलिफ जो है इसका बाकायदा जो इलाज करना पड़ता है। तो आज मैं यहाँ पे चंद एक वो मेडिसिन आपकी खिदमत में पेश करूँगा कि अगर किसी को जो कि हिचकी में काम आती है, तो मैं आम जो लोग हैं उनसे गुजारिश करूँगा कि अगर ज़रूरत पड़े तो आप अपने करीबी जो होम्योपैथ है उसको ये जो मेडिसिन मैं बताऊँगा वो ले जाए, वो आपके अलमाल देकर जो सही आपकी मेडिसिन बन रही है उसका इंतखाब करेंगे। तो जो मेरे होम्योपैथिक डॉक्टर हैं वो तो ज़्यादातर इनसे वाक़फ़ होंगे, फिर भी चलो आपकी भी जो है रिवीजन हो जाएगी। तो जब भी हिचकी की बात आएगी तो पहले नंबर पे जो मेडिसिन है वो नक्समिका है, जिसमें इंडाइजेशन यानी कि बदहज़मी की वजह से हिचकी पाई जाती है। इसमें डायरिया भी पाया जाता है और वॉमिटिंग भी होती है। तो पहली जो मेडिसिन हम इस्तेमाल कराते हैं अक्सर, वो जो है या मैं इस्तेमाल कराता हूँ, वो नक्समिका ही है। इग्नीशिया में जो हिचकी है वो खाने पीने से या स्मोकिंग से ज़्यादा हो और उसके साथ जो है मैदा है वो खाली पेट जो है वो ज़्यादा महसूस हो, तो इग्नीशिया जो है वो मेडिसिन होती है। ये जो जिसका मैंने कहा कि स्मोकिंग से भी होती है ज़्यादा, लेकिन जो आम तौर पे जो तंबाकू होता है, जो स्मोकिंग के अलावा जिसमें नस्वार या पान वगैरह में जब तंबाकू को चबाया जाता है तो उस वक्त भी जो है वो इग्नीशिया की जो हिचकी है वो पैदा होती है। अगर कभी इसमें जो एक आम बात इग्नीशिया में पाई जाती है खाने पीने के अलावा कि अगर कोई सदमा मामूली सा हो जाए या कोई डिसअपॉइंटमेंट हो जाए तो भी इग्नीशिया का मरीज़ जो है वो उसको हिचकी लग पड़ती है, और ये एक आम बात है जो इग्नीशिया की है। तो इसके अलावा खाने पीने और स्मोकिंग से जिस तरह मैंने बताया कि ये इसमें ज़्यादती होती है। और एक ऑफ है इग्नीशिया में, इसमें एक और आम बात यह है कि ऐसी चीज़ें जो कि वैसे खाने से तकलीफ़ हो, लेकिन वो इग्नीशिया का मरीज़ जब खाता है तो उसे रिलीफ़ होता है। एक दवाई है राटेनिया, ये भी हम मीका में इस्तेमाल करते हैं कि ये उस वक्त उस शख्स के लिए है कि जो काफ़ी देर तक भूखा रहा हो, खाली पेट रहा हो, कुछ खाने को ना मिला हो, और उसे अगर काफ़ी हिचकी आ जाती है तो उसकी जो दवाई है वो राटेनिया होती है। इसका जो ज़्यादातर अटैक होता है उसमें स्टमक में जो गैस भरी होती है, और जब भी स्टमक में ज़्यादा गैस भर जाए तो इसका जो अक्सर हमला होता है। साइना भी हम इस्तेमाल करते हैं और बहुत शदीद किस्म की इसकी जो हिचकी होती है वो इसमें पाई जाती है, लेकिन हम इससे पहले जो है वो राटेनिया को ज़रूर आज़माएँगे। अगर वो फेल हो जाती है तो फिर जो है वो साइना की। तो नाज़रीन, आप ये देख रहे हैं कि होम्योपैथी में हर एक की जो वजह यहाँ पे हिचकी की वजह भी जो है वो मुख्तलिफ है। ये नहीं है कि हिचकी लग गई है तो उसको कोई एक दवा दी जाए। जिस तरह के पहले ये कोनीन वगैरह या इसकी जो मसनूआत हैं अभी भी इस्तेमाल होती हैं, इसके इस्तेमाल से अगर ये कफ होती है या हिचकी लग जाती है तो चाइना मेडिसिन होती है। ये जो हिचकी होती है इसकी वजह से सर का दर्द भी हो। तो यहाँ पे आपको इल्म हो गया, कहते हैं ना एब्यूज़ इस्तेमाल जो होता है कोनीन का या इसके साथ जैसी जो हम मुख्तलिफ ड्रग्स है, अगर उसका
ہوگا تو اس میں جو ہے وہ چائنا میڈیسن ہوگی. کسی کا ابڈومن آپریشن ہوا، پیٹ کا جو ہے وہ آپریشن ہو گیا جس میں جیسا کہ اپنڈکسائٹس وغیرہ یا کوئی سی سیکشن وغیرہ، تو اس کے بعد اگر ہیکاپ شروع ہو جاتی ہے اور نہیں رکتی ہے کسی طرح سے بھی، تو پھر آئیو سیمس میڈیسن ہوگی. اس کا استعمال جو ہم کرتے ہیں جب، تو اللہ تعالیٰ کرم کرتا ہے. ٹیوبریم جو ہے وہ ان مدرس کے لیے، ماؤں کے لیے ہے جو جب وہ دودھ پلا رہی ہوں تو انہیں جرکنگ شروع ہو جائے اور ہچکی آنا شروع ہو جائے، تو اس وقت ہم ٹیوبریم کا استعمال کریں گے. جس طرح کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جو چائنا ہے وہ ہم اس وقت استعمال کراتے ہیں جب اوور یوز ہے کونین کا ہو جائے. تو نیٹرمیور بھی ایک ایسی دوائی ہے جب اگر ضرورت پڑے اور نیٹرمیور کی علامات زیادہ اگر ہوں گی تو ہم چائنا کے بجائے نیٹرمیور کا استعمال کریں گے. سائیکلامین جو میڈیسن ہے وہ اکثر ہم پریگننسی میں استعمال کرتے ہیں اور اس کے بہت اچھے رزلٹ ہیں. یہاں یہ بتا دوں کہ ضروری نہیں ہے کہ پریگننسی میں اس وقت جو فیمیل ہے وہ نوزیا یا وامٹنگ اس کو ہو رہی ہو، بلکہ اگر یہ نہیں ہے تب بھی سائیکلامین جو ہے وہ میڈیسن ہوگی. ایک معمولی سے فرق سے بھی جو ہے وہ میڈیسن جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہیں. یہی فرق آپ کو وراٹرم البم اور آرسینک البم میں ملے گا. اگر جو گرم پانی پینے کی وجہ سے اگر ہچکی آنا شروع ہو جاتی ہے تو وراٹرم البم ہوگی، اور اگر کولڈ واٹر یا ٹھنڈا پانی پینے سے اگر ہچکی آتی ہے تو آرسینک البم آئے گی. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو ہمیں یاد رکھنی چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں کو یہ چیز اچھی لگی ہوگی کہ جہاں میں کرونری ڈیزیز میں ڈسکس کروں گا وہاں پہ یہ ایسی باتیں جو ہم روزمرہ میں استعمال ہوتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں کے لیے یہ فائدہ مند ثابت ہوگا. امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ.